फ्रेंड्स, मेरा नाम है हर्ष। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ आयुर्वेदिक कफ सिरप, जिसके पीते मात्र ही आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। आइए जानते हैं इसके बारे में। इसका नाम है सीटोमिक्स कफ सिरप। देखते हैं इसका क्या क्या इफ़ेक्ट है, किस में इफ़ेक्ट है। देखिए, ये कफ कोल्ड रेमेडी एक कफ सिरप है। ये सबसे ज़्यादा ड्राई कफ, प्रोडक्टिव कफ, एलर्जिक कफ, सोर थ्रोट, कॉमन कोल्ड में इफ़ेक्टिव है। देखिए, इसमें ये इंग्रेडिएंट डाला गया है। एडल्ट टू स्पून 3 बार दिन में पी सकते हैं, और चाइल्ड 1 टीस्पून पी सकता है। इसके बारे में अधिक जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन दबाएं।